हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे इंसिडेंट के बारे में, एक ऐसी सच्ची घटना के बारे में जो अंतरिक्ष में यानी स्पेस में घटित हुई थी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और भी ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स और वीडियोस के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। यांग लीवी चाइना के एक ऐसे पहले एस्ट्रोनॉट हैं जिन्हें चाइनीज स्पेस प्रोग्राम के तहत 2003 में स्पेस में भेजा गया था। यांग लीवी का यह अंतरिक्ष यात्रा बहुत ही एडवेंचरस रहा और उन्हें बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ा। चाइना में एस्ट्रोनॉट्स को टाइकोनॉट बोला जाता है, जैसे कि रशिया में कॉस्मोनॉट। एक इंटरव्यू में यांग ने बताया कि जब वे स्पेस में पहुंचे तो उनका संपर्क अर्थ से टूट चुका था। उस छोटे से स्पेसक्राफ्ट में उन्हें कुछ आवाज़ें आ रही थी, मानो जैसे कोई स्पेसक्राफ्ट को जोर जोर से पीट रहा हो। यांग को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वे डरे समय से थे। जब उन्होंने पोर्ट होल से झांक कर देखा तो उन्हें कोई भी दिखाई नहीं दिया। वो डरावना दस्ता किसका था उन्हें पता ही नहीं चला और वे बहुत ही नर्वस हो गए थे। वे पता लगाने में सक्षम नहीं थे कि यह क्या था, ना तो अंतरिक्ष में और ना ही पृथ्वी पर लौटने के बाद। उन्होंने उस ध्वनि को रिक्रिएट करने की कोशिश की जिससे कि एक्सपर्ट्स लोग समझकर पता लगा सके, लेकिन यांग वो साउंड रिक्रिएट करने में भी असफल रहे। स्पेस में मिस्टीरियस साउंड्स की कहानियों ने बहुत ही अटेंशन पाया था। यह क्वेश्चन अभी भी अनआंसर्ड था कि यांग के स्पेसक्राफ्ट पे कौन और क्यों दस्तक दे रहा था, जो कि अर्थ की सुरक्षा से यानी पृथ्वी की सुरक्षा से बिल्कुल दूर था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि साउंड्स को ट्रैवल करने के लिए कोई ना कोई मीडियम चाहिए होता है, जैसे कि थंडर साउंड एयर के थ्रू आता है, सोनार का साउंड पानी के अंदर से आता है और म्यूजिक का साउंड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यानी सॉलिड मीडियम के थ्रू आता है। इसी तरह अगर किसी ने नॉक किया होगा तो जिस स्पेसक्राफ्ट में यांग थे उस पे हिटिंग का यानी हिट करने का निशान जरूर होगा। कुछ ना कुछ स्क्रैचेस जरूर होंगे, लेकिन फिर वही बात आती है, सुई की गुत्थी वहीं आकर उलझ जाती है जब एक्सपर्ट कहते हैं कि ये सब बस एक अनुमान लगाया जा सकता है। वहीं यांग लीवी के एक सहयोगी, एक कलीग वी सेंग सो एक नया एक्सप्लेनेशन और थ्योरी बताते हुए कहते हैं कि स्पेसशिप का एक्सटीरियर टेम्परेचर चेंज होने के कारण स्पेसशिप एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन प्रोसेस में गया होगा, जिसे हिंदी में विस्तार या संकुचन प्रणाली कहते हैं, जिसकी वजह से यांग को यह ध्वनि सुनाई पड़ी होगी। चाइनीज मीडिया का यह कहना है कि वो मिशन के बाद जितने भी चाइनीज एस्ट्रोनॉट 2005 और 2008 में गए थे उन सभी को यह ध्वनि सुनाई दी थी। यहाँ तक कि नासा एस्ट्रोनॉट्स का 1969 में मून लैंडिंग मिशन के तहत टेस्ट फ्लाइट का जब अर्थ के रेडियो स्टेशन से कांटेक्ट टूटा था तो उन एस्ट्रोनॉट्स को भी यह अजीबोगरीब आवाज़ें सुनाई दी थी, लेकिन वे एक्सप्लेन नहीं कर पाए। इसे स्पेस का म्यूजिक डिस्क्राइब किया गया और नासा ने कहा कि यह मात्र एक रेडियो इंटरफेरेंस है, ना कि कोई एलियंस। बाद में स्पेस मिशन के दौरान जब जूनो स्पेस प्रोब जुपिटर की परिक्रमा लगा रहा था तब उन्होंने ऐसे ही ध्वनि को रिकॉर्ड कर लिया था और बाद में नासा ने इस रिकॉर्डिंग को रिलीज़ भी किया था। दोस्तों, यांग लीवी की कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती है। जब वे स्पेस से अर्थ पे लौट रहे थे तब भी वे रेडियो स्टेशन के संपर्क में नहीं थे और उनकी सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हुई। उनके रिसर्च सेंटर ने उनकी ऑप्टिकल ट्रैकिंग एंड पोजीशनिंग करके यांग्स की लैंडिंग कराई। स्पेसक्राफ्ट की लैंडिंग हुई, परंतु स्पेसक्राफ्ट के डिज़ाइन में कुछ कमियां थी जिसके कारण एस्ट्रोनॉट यांग पे 4Gs का प्रेशर बना और ये इस जी फोर्स अप्लाई होने के कारण उनका लिप्स फट गया था और
उनका पूरा फेस खून से डूबा हुआ था। मिस्टर यांग को खून से लथपथ देख वर्कर्स ने उन्हें खींचकर उनकी सीट पर बिठाया और डोर बंद कर दिया। यांग का फेस खून से साफ करने के बाद फिर से डोर खुला, कैमरास रोल हुए और फिर वहां एक जीत का माहौल सा बन गया था। बताया जाता है कि जब अंतरिक्ष यान लैंड करता है तब उसे लिफ्टिंग पावर जनरेट करनी चाहिए ताकि पृथ्वी की ओर अनियंत्रित रूप से तेजी से ना जा सके। यही कारण है कि एस्ट्रोनॉट्स को ग्रेविटेशनल फोर्स से कई गुना ज़्यादा वेट कैरी करना चाहिए। यांग लिवी ने बताया कि वे 4GS फोर्स एक्सपीरियंस कर रहे थे अपने बॉडी पे लैंडिंग के दौरान। दोस्तों, 4GS प्रेशर या फोर्स का मतलब तुम्हारे बॉडी वेट का 4 टाइम ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। अर्थ पे लौटने के बाद यांग लिवी ने बताया कि जब स्पेसक्राफ्ट लॉन्च हुआ तो एक डिज़ाइन प्रॉब्लम के कारण उन्हें इंफ्रासोनिक वेव्स के संपर्क में आना पड़ा था। ये इंफ्रासोनिक वेव्स किसी को भी बहुत नुकसान पहुंचा सकती है, इवन डेथ भी हो सकता है। 26 सेकेंड्स तक ये वेव्स चलती रही। उन्हें लगा कि ऐसा मानो जैसे कि आज वे बलिदान ही देने आए हैं। उन्होंने नेक्स्ट स्पेसक्राफ्ट लॉन्चिंग में ये डिज़ाइन प्रॉब्लम एलिमिनेट किया और वो स्पेसक्राफ्ट सक्सेस रहा। इन सभी दिक्कतों के बावजूद यांग ने हिम्मत दिखाते हुए इन सब चीज़ों का सामना किया और इन कारणों की वजह से ही यांग लिवी चाइना में एक स्पेस हीरो बन गए। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और भी अमेजिंग फैक्ट्स और कहानियों के साथ।